ಅನುದಿನಾ ಅನುಕ್ಷಣ ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ ಯೆಸ್ ಸರ್ ಯೆಸ್ ಟೀಚರ್ ಕಸನ್ ಮ್ಯಾಮ್ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سمویدا ای کلاس برائے جماعت پنجم مضمون ماحولیاتی مطالعہ تو عزیز بچوں پیارے بچوں عزیز طلبہ اور محترم سامعین اکرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خوی امید ہے کہ آپ تمام بفضل خدا خیر و عافیت سے ہوں گے الحمدللہ آج میں آپ کے سامنے چند معلوماتی نکات پیش کرنے والی ہوں سماعت فرمائیے گا میرا نام زاہدہ بھی ہے میں گورنمنٹ اردو ہائر پرائمری اسکول ٹی جی آئی ایل مل بلاری کی معلمہ ہوں میں اس وقت پانچویں جماعت کے طلبہ و طالبات سے توجہ کی طالب اور آج کی اس ای کلاس میں آپ کا استقبال کرتی ہوں آپ کا خیر مقدم کرتی ہوں جی ہاں پیارے بچوں تھوڑی دیر کے لیے آپ تمام اپنے خالق کائنات کی یاد میں رہ کر اپنے دماغوں کو ایک جگہ مرکوز کیجئے گا تاکہ آپ تمام مواد کو بخوبی ذہانت کے ساتھ سمجھ سکیں گے تھوڑی دیر کے لیے جی ہاں شکریہ بچوں بچوں اب آپ اپنی کتاب بیاض اور پینسل کے ساتھ میرے قریب ہو کر بیٹھ جاؤ ماشاءاللہ اچھا بچوں میں اب آپ سے چند سوالات کروں گی کہ آپ مجھے جوابات دیں گے جی ہاں بے شک آپ جوابات دینے کے لیے تیار ہیں تو لہٰذا آپ سوچ سمجھ کر سوالات کے جوابات دیں گے انشاءاللہ تو سب سے پہلے آپ کا سوال ہے انسان کو زندہ رہنے کے لیے کیا کیا ضروری ہے جی میں نے کہا انسان کو زندہ رہنے کے لیے کیا کیا ضروری ہے جی ہاں جواب بالکل صحیح جواب دیا ہے آپ نے ہوا پانی اور غذا ماشاءاللہ آپ بڑے ذہین طالب علم ہیں جو اس طرح کے جوابات آگے بڑھ کر دے رہے ہیں ماشاءاللہ تو لہٰذا آپ کے لیے دوسرا سوال یوں ہے غذا کو کون پیدا کرتا ہے جی میرا سوال غور سے سنیے گا غذا کو کون پیدا کرتا ہے جواب ہے سبحان اللہ ماشاءاللہ آپ نے بالکل صحیح جواب دیا ہے کہ غذا کو اللہ تعالی پیدا کرتا ہے ماشاءاللہ تو لہذا آپ کے لیے تیسرا سوال یوں ہے زمین پر اس کو کون اگاتا ہے جی ہاں میرا سوال اسی کی طرف ہے کہ زمین پر اس کو کون اگاتا ہے سبحان اللہ آپ کا جواب بالکل صحیح رہا جواب ہے کسان تو زمین پر اس کو کون اگاتا ہے کسان غذا کو کون پیدا کرتا ہے آپ بتا رہے تھے اللہ تعالیٰ جی ہاں بالکل صحیح اسی طرح اس اناج کو زمین پر کون اگاتا ہے کسان ماشاءاللہ اچھی بات ہے تو آپ کے لیے چوتھا سوال یوں ہے کسان کے اس عمل کو کیا کہتے ہیں کسان کے اس عمل کو یعنی زمین پر غذا کو پیدا کرنے کے عمل کو کیا کہتے ہیں جواب ماشاءاللہ بالکل صحیح جواب رہا زراعت تو اس کا جواب کیا رہا آپ کا زراعت تو اچھا بچوں آج ہم زراعت کے بارے میں مختلف معلومات حاصل کریں گے تو اس مواد کو جانے سے پہلے ہمیں اس مواد میں اس سبق میں کون کون سی صلاحیتوں کو سیکھنا ہے کون سی مہارتوں کو جاننا ہے اس کے بارے میں نظر ثانی کر لیں تو سب سے پہلے ہے زراعت کسے کہتے ہیں معلوم کریں گے تو آپ چوتھی یا پانچویں جماعت کے طالب علم ہیں آپ چھوٹے طلبہ ہیں تو لہٰذا میں آپ کو چند مہارتوں سے واقف کراتے چلوں کہ زراعت کسے کہتے ہیں اس کے بارے میں جانکاری حاصل کریں گے دوسرا جو ہے زراعت کے طریقے اور مسائل کو جانیں گے زراعت کس طریقے سے کی جاتی ہے کن کن طریقوں سے زراعت ہوتی ہے اور اس کے بعد اس میں آنے والے مسائل مسائل یعنی مسئلے مسئلے یعنی مشکلات کو ہم اس کے بارے میں جانکاری حاصل کریں گے اور تیسرا رہا آپ پاشی زرعی زمین کے بارے میں جانکاری حاصل کریں گے
आब पाशी, आब के माने पानी के हैं, पाशी यानी सरबराह करना है, यानी पानी को किस तरह से सरबराह करेंगे और जरे जमीन के बारे में जो है हम जानकारी हासिल करेंगे। उसके बाद नामियाती और कीमियावी काश्त के दरमियान फर्क को समझेंगे। क्या समझेंगे अब हम यहाँ पर? नामियाती काश्त किसे कहते हैं और कीमियावी काश्त किसे कहते हैं, इसके दरमियान क्या फर्क है, उसके बारे में भी हम जो है जानकारी हासिल करेंगे। तो मैं और एक मरतबा आपको बता दूं आप किन किन महारतों पर उबूर हासिल करने वाले हैं। तो सबसे पहले ज़िरात किसे कहते हैं मालूम करेंगे, ज़िरात के तरीके और मसाइल को जानेंगे, आप पाशी जरी जमीन के बारे में जानकारी हासिल करेंगे, नामियाती और कीमियावी काश्त के दरमियान फर्क को समझेंगे। तो आगे के बढ़ते तरफ चलेंगे हम तलबा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि ज़िरात के माने क्या है, यानी ज़िरात से क्या मुराद है, यानी ज़िरात किसको कहते हैं। ज़िरात के माने हैं खेती बाड़ी करने के हैं। ज़िरात के माने क्या है? खेती बाड़ी करने के हैं। इसको काश्तकारी भी कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? काश्तकारी भी कहते हैं। तो लिहाजा आप इस तस्वीर में देखें कि खेती बाड़ी करने के इस अमल को काश्तकारी कहते हैं, ज़िरात के माने काश्त के हैं। और इसी तरह खेतों में काम करने वाले को किसान या काश्तकार भी कहते हैं। खेतों में जब काम करता है, जो काम करते हैं उनको क्या कहेंगे हम? किसान या काश्तकार कहेंगे, जो आपको इस तस्वीर में दिखाई दे रहे हैं। यानी किसान काश्तकार भी कहा जाता है, किसान को ये लोग खेतों में काम करते हैं। देखो बच्चों, ये किसान खेतों में तरह तरह के काम करते हैं, सिर्फ खेतों में जाते हैं पैदावार हो जाती है ऐसा नहीं है, बल्कि किसानों को खेतों में तरह तरह के काम करने पड़ते हैं। सबसे पहले जमीन पर हल जोतते हैं। जमीन पर क्या करते हैं? हल जोतने का काम करते हैं। यानी हल जोतना माने जमीन को गीला करना, जमीन को ढीला करना, ताकि पैदावार अच्छी हो सके, ताकि उसमें जो है बीज की उगाऊ जो है अच्छा हो सके। तो सबसे पहले किसान अपनी जमीन पर हल चलाकर उसको जोतकर नर्म बना देते हैं, काश्तकार के काबिल बनाते हैं। फिर उसके बाद उसमें बीज बोते हैं। जमीन को ढीला करने के बाद, जमीन को हल्का करने के बाद क्या करते हैं? उसमें बीज बोते हैं। जैसा कि आप इस तस्वीर में देख रहे हैं कि किसान हल जोतने के बाद जमीन पर बीज बोते हैं, फिर उसमें क्या करते हैं? खाद डालते हैं। खाद से मुराद गोबरी है, यानी ताकत वाली शय है, जो पौधों को जो है उससे तकवीत मिलती है, उससे ताकत मिलती है और फसल अच्छी बढ़कर आती है। तो इसलिए वहां पर फिर से खाद डालते हैं। फिर उसके बाद पानी डालते हैं। तो इसके लिए पानी अहम जरूरी है। ज़िरात के लिए यानी काश्तकार के लिए, किसान के लिए पानी का होना बेहद जरूरी है। तो उसमें क्या करते हैं? ये तमाम चीज होने के बाद फिर उसके ऊपर पानी की सरबराही करते हैं, पानी डालते हैं। फिर इसके साथ सिर्फ इतना ही नहीं, फिर इसके बाद इसको दवाइयों का इस्तेमाल करके फसल को उगाते हैं, दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं। तो देखा आपने ज़िरात के माने क्या हैं? खेती बाड़ी के करने के हैं, इसको काश्तकारी भी कहते हैं, और इसको खेत में काम करने वाले को किसान कहते हैं। और उस वो किसान सिर्फ बीज भी नहीं बोता, सबसे पहले किसान जमीन को ढीली या हल्की करने के बाद उसमें बीज बोते हैं, फिर खाद डालते हैं, फिर पानी डालते हैं, फिर सही दवाइयों का इस्तेमाल करके उसको फसल उगाते हैं। तो अच्छा बच्चों, खेतों में क्या क्या उगाते हैं ऐसे? जी हाँ, तो आप चंद अनाजों के नाम बोलिए जो आप रोजमर्रा जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं, यानी रोजाना सुबह सवेरे से लेकर शाम तक जो गिजाई अजनास हम अपने घरों में रोजमर्रा जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं, ऐसे अनाजों के नाम बोलिए। जी हाँ, बिल्कुल सही जवाब रहा आपका, चावल, जवार, दाल, रागी, गेहूं वगैरह वगैरह। शाबाश बच्चों, माशाल्लाह आप बेहतरीन जवाब दे रहे हैं, आप बेहतरीन मालूमात से आरस्ता हैं। तो लिहाजा इनको इन अनाजी फसलें या अजनासी फसलें भी कहते हैं। अनाजी फसलों से मुराद जो हम अनाज के तौर पर रोजमर्रा जिंदगी में इस्तेमाल करते हैं, उसको अनाजी फसलें भी कहते हैं, या फिर इसको अजनासी फसल भी कहते हैं। ये अलग अलग फसलें अलग अलग किस्म के अजनास से पैदा होते हैं, यानी सिर्फ चावल ही नहीं बल्कि अलग अलग फसलें भी होते हैं, अलग अलग किस्म के अजनास भी पैदा होते हैं। मसलन आपका जिला कौन सा है बच्चों?
माशाल्लाह, तो आप बल्लारी जिले से ताल्लुक रखते हैं? जी हाँ, तो बल्लारी जिले में ज्यादातर कौन सी पैदावार होती है? जवार, कपास, चावल, मसूर, सूरजमुखी वगैरह ज्यादा मकदार में पैदा होती हैं। चूंकि आप बल्लारी से ताल्लुक रखते हैं तो लिहाजा आपने बल्लारी के बारे में बहुत सारी मालूमात हासिल किए हुए हैं। तो बल्लारी की फसलें यहाँ पर कौन कौन सी हैं? देखिए, यहाँ पर हमारी बल्लारी जिला है और यहाँ की फसलें ज्यादातर पैदा होती हैं, जवार है, कपास, चावल, मसूर, सूरजमुखी वगैरह वगैरह ज्यादा मकदार में पैदा होती है। तो इसी तरह बच्चों, आप हमारी रियासत का नाम बताइए। जी हाँ, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, आपने सही जवाब दिया है कि हमारी रियासत का नाम कर्नाटक है। हमारी रियासत का नाम क्या है? कर्नाटक है। तो मैं हमारे रियासत कर्नाटक के हर जिले में उगने वाले फसलों की फहरिस्त बताते जाऊंगी और कौन से जिले में कौन सी पैदावार अहम है इसके बारे में मैं आपको तफसीलन बताते चलूं और आपके जिले की पैदावार की बारे में रोशनी डालती चलूंगी। तो आप अपने बयाज और पेंसिलों के हमरा बैठकर अपने अपने जिले की पैदावार को दर्ज करते चलेंगे इंशाल्लाह, ठीक है? तो सबसे पहला बीदर जिले की तरफ चलूं, तो बीदर में ज्यादातर कौन सी पैदावार हो रही है बच्चों? मसूर, तोर दाल यानी अरहर की दाल है, गेहूं, जवार और गन्ना। इसी तरह अगर मैं कलबुर्गी की तरफ चलूं यानी गुलबर्गा की तरफ चलूं, तो वहां पर मसूर, गेहूं, जवार, बाजरा, चना और कपास ज्यादा तादाद में पैदा होती है। अगर इधर तरफ देखूं तो विजयपुरा है यानी जिसको हम बीजापुर कहा करते थे, तो वहां पर जो है मसूर है, गेहूं, जवार, बाजरा, चना और गन्ना। तो मैं ये बता दूं तलवा, यहाँ पर हर जिले की पैदावार अलग अलग खासियत रखती है और हर एक जिले में जो है अलग अलग किस्म की पैदावार होती है। यूं तो मसूर, गेहूं, जवार, बाजरा वगैरह तमाम जिलों में पाई जाती है, उसके साथ साथ एक अहम फसल उस जिले की पैदावार में शामिल है। अगर हम यादगीर की तरफ देखें तो वहां पर मसूर, गेहूं, जवार, बाजरा और चावल जो है वहां पर पाया जाता है। बेलगावी की तरफ देखें तो वहां पर मसूर है, गेहूं है, जवार है, बाजरा, चना और गन्ना। बागलकोट की तरफ चलें तो गेहूं, जवार, बाजरा, चना और गन्ना वहां पर पाया जाता है। इसी तरह अगर हम रायचूर की तरफ चले जाएं तो वहां पर अलग किस्म की पैदावार होगी, चावल ज्यादा होगा, कपास, गेहूं, जवार, बाजरा, चना और उसके साथ साथ सोयाबीन की पैदावार भी जो है रायचूर जिले में ज्यादा होगी। अगर इस तरफ शुमाली केंद्रा की तरफ चले जाएं तो वहां पर क्या होगा, चावल, सुपारी और इलायची जैसी अहम फसलें जो है यहाँ पर पैदा होंगी। अगर हम धारवाड़ की तरफ देखें तो वहां पर क्या है, कपास, जवार और गेहूं की पैदावार ज्यादा होगी। इसी तरह गदक की तरफ चले जाएं तो वहां पर क्या है, वहां पर गेहूं, जवार, मूंगफली, कपास और तंबाकू जैसी फसलें, अहम फसलें इस गदक में पैदा होगी। तो लिहाजा आप अपने अपने जिले की पैदावार अपने अपने बयाजों में दर्ज करते चले जाएंगे तो और जिलों की तरफ हमें निशानदही करेंगे। अगर हम इसी तरह कोप्पल जिले की तरफ देखें तो वहां पर चावल, कपास, बाजरा, मसूर और गन्ना ज्यादा पैदा होगा। हावेरी की तरफ देखें तो वहां पर क्या है, कपास, तख्जियाई अनाज, जवार, गन्ना और सूरजमुखी जो है वहां पर ज्यादा पैदा होगी। इसी तरह अभी अभी आप बता रहे थे कि हम बल्लारी से ताल्लुक रखते हैं, तो बल्लारी की तरफ आ जाए तो वहां पर क्या है, जवार है, कपास है, चावल, मसूर और सूरजमुखी ज्यादा तादाद में पैदा होगी। शिवमोग्गा की तरफ देखें तो वहां पर अहम फसल सुपियारी, रागी, नारियल, चावल, गन्ना और तंबाकू जैसी अहम फसलें जो है शिवमोग्गा से हासिल होगी। दावणगेरे की तरफ देखें तो वहां पर कपास, चावल, मकई, रागी और गन्ना की अहम फसलें पैदा होगी। अगर हम इसी तरह उड़पी की तरफ चले जाएं तो वहां देखें तो वहां पर सिर्फ ज्यादा तादाद में चावल और सुपियारी जो है अहम फसलें वहां की पैदा होंगी। चिकमंगलूर की तरफ देखें तो यहाँ पर काफी अहम फसलें जैसे रागी, काफी, चावल, जीरा और चाय जैसी अहम फसलें चिकमंगलूर से हमें दस्तियाब होगी। इसी तरह अगर हम चित्रदुर्गा की तरफ देखें तो वहां मूंगफली,
मकई और जीरा ज्यादा हासिल होगा। जुनूबी केनरा की तरफ देखें तो वहां पर चावल और सुपारी ज्यादा हासिल होगी। हासन की तरफ देखें तो वहां पर जो है चावल, रागी, काफी, गन्ना, चना और कुल्थी जैसी अहम फसलें हम हासन से हासिल करेंगे। तो लिहाजा बच्चों, मैं आगे की क्लास में जो है आपको इन तमाम के बारे में पूछूंगी कि आप कौन से जिले से हैं और कौन सी पैदावार वहां की अहम फसल है, इसलिए आप अपनी बयाजों में इसको दर्ज करते चलेंगे। इसी तरह अगर हम टुमकूर की तरफ चलें तो टुमकूर की तरफ जब हम जाएं तो वहां पर क्या ज्यादा मिलेगी हमने, रागी, मूंगफली, नारियल और मूंग जैसी अहम फसलें टुमकूर से हासिल होगी। चिकबालापुर से कुल्थी, रागी और शहतूत जैसी चीजें हमें हासिल होगी। कूर्ग की तरफ चले तो वहां पर चावल, काफी, संतरा, नारंगी, रबड़, काली मिर्च और रागी जैसे अहम फसलें हमें जो है कूर्ग से हासिल होगी। इसी तरह मैसूर की तरफ चलें तो वहां पर क्या है, चावल है, रागी, चना, तंबाकू, गन्ना और मूंगफली जैसे अहम फसलें हमें मैसूर से हासिल होगी। इसी तरह अगर हम मांड्या की तरफ देखें तो मांड्या में जो है चावल, रागी, गन्ना जो है अहम पैदावार वहां से हमें हासिल होगी। रामनगर की तरफ देखें तो वहां पर क्या मिलेगी हमें, ज्यादातर रागी और शहतूत जैसी अहम फसलें उस जिले से हमें दस्तियाब होगी। इसी तरह बेंगलुर देही इलाकों में अगर देखें तो वहां पर रागी और सेम जैसी फसल पैदा होगी। और वही इलाका जब सिटी के लेवल पे आ जाए यानी बेंगलुरु सिटी की तरफ देखें तो वहां पर रागी और कुल्थी ज्यादा मैसर होगी। इसी तरह हम कोलार की तरफ देखें तो कोलार में रागी, कुल्थी और शहतूत जैसी अहम फसलें हमें दस्तियाब होंगी। चामराजनगर की तरफ चले जाएं तो वहां पर रागी, जवार, शहतूत और सेम जैसी अहम फसलें हमें दस्तियाब होंगी। तो मैंने यहाँ पर तमाम जिलों का तफसीरन जायजा लेते हुए आपको बता दूं कि हर जिले की पैदावार अलग होती है और हर जिले की पैदावार अपनी खसूसियत के साथ हमें हासिल होती है। तो हम आगे की तरफ देखें कि और हमें क्या जानकारी हासिल होगी। बच्चों, आपको मालूम होना चाहिए कि अच्छी फसल को उगाने के लिए सबसे पहले जमीन को जोता जाता है। जमीन को क्या करते हैं, हम जोतते हैं, यानी उसको हम हल्का करते हैं, ढीली करते हैं, फिर उसमें बीज बोए जाते हैं। फसल को मुनासिब नशोनुमा के लिए नामियाती खाद या कीमियाई खाद का इस्तेमाल भी किया जाता है। मैं आपको बता दूं, नामियाती खाद से मुराद सड़े गले अशिया से बनाई हुई चीजों से जो गैस खारिज होती है, जो अशिया मिलती है उसको हम नामियाती खाद कहेंगे, या दवाइयों के तौर पर जो इस्तेमाल की जाती है उसको हम कीमियावी खाद कहेंगे। तो इन दोनों खादों का इस्तेमाल करते हुए किसान जो है ज़िराअत की अच्छी फसल पैदा करते हैं। फिर मुनासिब आबपाशी से मुराद मैंने अभी बताया था आपको पानी की सरबराही। मुनासिब जो है आबपाशी की भी जरूरत होती है, साथ में फसल को जानवरों, परिंदों, कीड़े पतंगों से बचाने के लिए भी कीड़ मार दवाइयों का छिड़काव भी जरूरी होता है। तब जाकर किसान की मेहनत का सही समरा हाथ में आता है। सही समरा हाथ में क्या आती है, जब उसको सही फसल उसे दस्तियाब होती है। तो आपने इन तमाम बातों का जायजा इस तरीके से लिया है कि किसान कई तरीके के काम करते हैं। तो हम और आगे इसके बारे में तफसीलन मालूमात हासिल करते चले। अच्छा बच्चों, ये बताओ, क्या तुमने कभी किसी खेत या बाग का मुआयना किया है? जी हाँ, शाबाश। बच्चों, बाग और खेत में क्या फर्क होता है? बहुत खूब, सही फरमाया आपने। खेत के माने जिसमें कई तरह के अजनास बारी बारी उगाए जाते हैं। कई तरह के अजनास बारी बारी उगाए जाते हैं। मसलन अगर अब आप चावल डाले हैं तो थोड़े दिन के लिए उसमें ज्वार की पैदावार होगी, फिर थोड़े दिन के लिए उसमें गेहूं डाले जाएंगे। यानी कई तरह के अजनास, तरह तरह के अजनास बारी बारी करके उगाए जाते हैं, जिसको हम खेत कहते हैं या उसको हम खेत कहेंगे। जबकि बाग उस चीज को कहेंगे, बाग में सिर्फ एक ही किस्म के फूल या फल की पैदावार होती है जिसको हम बाग कहेंगे। मसलन फूलों के बाग, आप
के बागात, यानी आम के बागात भी होंगे, सेब के बाग होंगे, वगैरह वगैरह जो है आपने मुआयना किया होगा। तो वहां पर अगर आप किसी बाग को चले जाएं तो वहां पर आपको क्या दिखाई देंगे, सिर्फ एक ही किस्म की पैदावार दिखाई देगी और एक ही किस्म की चीज जहां तक आपकी नजर दौड़ाते चले जाएंगे। अगर आप आम के बाग या सेब के बाग की तरफ जाए हैं तो वहां पर सिर्फ आपको सेब ही सेब दिखाई देंगे, ना कि थोड़े सेब, ना कि थोड़े आम, ना कि थोड़े जाम वगैरह वगैरह। तो मैं आपको आगे बताते चलूं। अच्छा, अब आप चंद बागात के नाम बताएंगे। जी हाँ, बिल्कुल सही है, आपने कहा है यहाँ पर आम के बाग, अनार के बागात, मोगरा फूल के बागात, सूरजमुखी फूल का बाग, जाम और अंगूर के बागात। मैं आपको तफसीलन यहाँ पर बता दूं, आम के बाग, अगर आप आम के बाग में चले जाएं तो क्या आपको थोड़े आम, थोड़े सेब, थोड़े चावल वगैरह मिलेंगे? नहीं ना। जी हाँ, बिल्कुल सही, जब आम के बाग का दौरा करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ आपको वहां पर आम ही आम दिखाई देंगे। इसी तरह देखिए, यहाँ पर एक अनार की तस्वीर बताई गई है, अनार के बागात हैं जहां पर सिर्फ और सिर्फ अनार लगे हुए हैं। अगर आप मोगरा फूल के बागात की तरफ देखें तो वहां पर सिर्फ मोगरा फूल के बागात हैं, यानी सिर्फ मोगरा के फूल ही दिखाई देंगे। इसी तरह सूरजमुखी का फूल है, वही वो बाग, उसी का सूरजमुखी का बाग कहलाएगा। जाम और अंगूर के बागात की तरफ चलेंगे तो वहां पर जाम और अंगूर के बागात दिखाई देंगे। अगर आप यहाँ पर दूसरे किस्म के फलों के बागात की तरफ चले जाए तो वहां पर जिस किस्म के पैदावार होगी वही आपको दिखाई देंगे। तो खेत और बाग में आपको इस तरह का फर्क महसूस हो जाएगा। तो बच्चों, खेत हो या बाग, इसकी अच्छी तरह देखभाल जरूरी होती है, यानी वक्त पर जमीन को जोतना, बीज बोना, पानी देना, खाद डालना वगैरह वगैरह। खाद के क्या माने हैं, मैं आपको यह बता दूं कि खाद किसे कहते हैं, यानी सड़े गले मादे से बनी अशिया को गोबरी के तौर पर इस्तेमाल करके पौधों को ताकत पहुंचाई जाती है, जिससे पौधों को जान और बढ़ने की कुव्वत मिलती है, इसलिए इसको खाद कहते हैं, इसी को खाद कहते हैं। यानी मैंने अभी पहले पहले आपको बताया था कि इंसान को जिंदा रहने के लिए क्या क्या जरूरी है। जी हाँ, हवा, पानी, गिजा। इसी तरह पौधों की बढ़ोतरी के लिए, पौधों की नशोनुमा के लिए, पौधों की कुव्वत के लिए खाद का होना बेहद जरूरी है। मजीद इसकी बेहतरी के लिए उन पर कीड़ मार दवाओं का छिड़काव भी किया जाता है, यानी फसल खराब ना हो, फसल को कीड़ ना लगे, फसल को कोई और पतंगे उड़ा ना ले जाए। तो लिहाजा इसकी फलाह बहबूदी के लिए भी क्या करते हैं, इस पर कई किस्म की दवाइयों का छिड़काव भी करते हैं। क्या करते हैं? कई किस्म की दवाइयों का छिड़काव भी करते हैं। जी हाँ, तो चलो बच्चों, यहां पर एक सरगर्मी दी जा रही है, उसे हल करने की कोशिश करेंगे। मैं यहां पर चंद बागाती फसलें और चंद खेतों में उगाई जाने वाली फसलों को मिलाकर लिख दिया है, आप पढ़कर सोच समझकर सही जगह पर उसकी दर्जाबंदी कीजिएगा। पहली बार मैं आपको और एक बार बता दूं कि मैं यहाँ पर फसलों के नाम बताई हूं, इसमें से आपको पहचानना है कि क्या ये बागाती फसल है, क्या ये खेतों में उगाई जाने वाली फसल है। जी हाँ, बिल्कुल सही। सबसे पहले मैं आपकी फसलों के नाम बता दूं, चावल की फसल, गुलाब के फूल की फसल, तरकारियों की फसल, आम की फसल और गेहूं की फसल। तो आप जहन बना लिए हैं कि इसमें कौन सी बागाती फसलें हैं और कौन सी खेतों की फसलें हैं। माशाल्लाह। जी हाँ, सबसे पहली फसल कौन सी है? चावल की फसल। तो बताओ क्या ये चावल की फसल है या बागाती फसल है? बिल्कुल सही जवाब दिया आपने कि ये चावल खेतों की में उगाई जाने वाली फसल है। इसी तरह अगर हम गुलाब के फूल की फसल की तरफ चलेंगे तो क्या है ये? माशाल्लाह, आपने बिल्कुल सही जवाब दिया है कि ये बागाती फसलें हैं। इसी तरह अगर हम तरकारियों की फसल की तरफ चले, सुभान अल्लाह, ये खेतों में उगाई जाने वाली फसल है। अगर ये आम की फसल हो तो कौन सी फसल होगी? जी हाँ, बिल्कुल सही जवाब रहा आपका, ये बागाती फसल होगी। इसी तरह ये गेहूं की फसल है, तो गेहूं में कहाँ पर उगाई जाती है? खेतों में। माशाल्लाह, आप बड़े जहीन तलबा हैं। तो आप जो है, मैं आपको इन उगाए जाने वाली फसलों में कहाँ पर उगाए जाते हैं और गांव के लोग क्या क्या करते हैं उसके बारे में मैं आपको थोड़ी बहुत जानकारी देते चलूं। तो गांव के लोग
नित नए पेशे अपना कर अपनी रोजी रोटी कमा लेते हैं। क्या करते हैं? कई किस्म के पेशे अपना कर वो क्या करते हैं, अपनी रोजी रोटी कमा लेते हैं। जैसे कपास चुनने का काम, रंगरेजन का काम, गुलफरोशी का काम, दूध की निजाकारी यानी डेयरी फार्मिंग का काम, मुर्गी पालन, मवेशी पालन, रेशम साजी और मगजबानी यानी शहद अंदोजी वगैरह करके अपनी और अपने कुंबे की परवरिश करते हैं। तो लिहाजा मैं आपको तस्वीर के साथ बता दूं कि देखिए यहाँ पर कौन सा काम हो रहा है, कपास चुनने का काम है, रंगरेजी का काम यानी कपड़ों को रंग करके उसको भी फरोख्त करके गांव के लोग जो है अपना रोटी रोजी कमा लेते हैं, गुलफरोशी का काम यानी फूलों को बेचना वगैरह जो है यहाँ पर बताई गई है। लिहाजा आपको जो है नेक्स्ट, आपने जो है कभी गौर किया कि किसान किस तरह से मेहनती और मसरूफ रहते हैं? जी हाँ, किसान एक वाहिद वो इंसान है जो सुबह सवेरे उठकर सबसे पहले हल लेकर निकलता है, खेत की देखभाल करता है और उसके बाद बीज बोता है, उसके बाद जो है यहाँ पर खेतों की पानी की सरबराही करते हैं और कीड़ मार दवाइयों से पौधों की रखवाली करते हैं, परिंदों और जानवरों की फसल से हिफाजत करते हैं, फसल को काटते हैं फिर जखीरा करते हैं। तो लिहाजा बच्चों आप, मैं आपसे चंद सवालात करूंगी, आप उसके जवाब दे सकते हैं। जी हाँ, सबसे पहला सवाल क्या है, ज़िराअत के क्या माने हैं? दूसरा, ज़िराअत के माने खेती बाड़ी के हैं। दूसरा सवाल, आप अपने जिले की अहम फसलों के नाम बताओ, जवार, कपास वगैरह वगैरह। जी हाँ, फसल को कीड़ मकड़ों से बचाने के लिए क्या करते हैं, दवाइयों का इस्तेमाल करते हैं। तो आपने इस सबक में क्या क्या सीखा है, ज़िराअत के माने को सीखा, किसान की अहमियत को जान गए हैं, जिले और वहाँ की पैदावार से वाकिफियत हासिल किए हैं, पैदावार की हिफाजत कैसी करना है उससे वाकिफ भी हासिल किए हैं। तो अब मैं आपको घर पर काम दूं, हमारे जिले की अहम फसलें कौन कौन सी हैं इसको दर्ज करना है, खेती बाड़ी करने वाले को क्या कहते हैं, काश्तकारी के अकसाम के नाम बताओ, ज़िराअत के लिए किसान पानी कहाँ कहाँ से लेता है। तो लिहाजा आगे की क्लास में जो है आप अपने बयाजों में इसको तहरीर करके लिख कर लाना है। तो लिहाजा सुभान अल्लाह बच्चों, आपने मुकम्मल सबक पूरी तवज्जा और अच्छे जज्बे के साथ सुना है और अच्छे जवाबात भी दिए हैं। आप इस जज्बे को सलाम करते हुए आज की अपनी इस ई क्लास को इस उम्मीद पर खत्म कर रही हूं कि फिर हम बहुत जल्द मिलेंगे। शुक्रिया। जाते जाते आपके लिए एक शेर यूं है, रहो तुम हमेशा पाक और साफ, ये हमारा इस्लाम है, ना होगा कोरोना ना आएगी बीमारी, ये हमारा ईमान है। जजाकल्ला खैर, अल्लाह हाफिज। अनुदिना अनुक्षण ಮನೆಯಲ್ಲೂ ಕಲಿಯೋಣ, ಕಲಿಕೆಯ ಹೊಸ ಹಾದಿಯಲ್ಲಿ ಜೊತೆಗೂಡಿ ಹೆಜ್ಜೆಯ ಹಾಕೋಣ, ಸಂತಸದಿ ಕಲಿಯೋಣ ನಮ್ಮ ಹೆಮ್ಮೆಯ ಈ ಕ್ಲಾಸಿನಲ್ಲಿ. ಯೆಸ್ ಸರ್. ಯೆಸ್ ಟೀಚರ್. ಕಸನ್ ಮ್ಯಾಮ್.